दोस्तों आज मैं आपके लिए दुनिया के पांच सबसे बड़े क्रोकोडायल लेकर आया हूँ, जिनके बारे में जानकर आपकी रूह भी कांप जाएगी और आप कभी ये नहीं चाहोगे कि आपका सामना कभी इनसे हो। ब्रटस 18.37 फीट लंबा ये क्रोकोडायल ऑस्ट्रेलिया के एडिलेड नदी में मौजूद है, जो कि आज के समय में 18 साल का हो चुका है, जिसको बाकी क्रोकोडायल की भीड़ में भी काफी आसानी से पहचाना जा सकता है, और जिसका कारण है इसके तीन पैर। असल में एक साक से फाइट के दौरान उस क्रोकोडायल ने अपने एक पैर को खो दिया और तब से ये अपने तीन पैर के साथ जिंदा है, जिसे काफी ज्यादा अग्रेसिव क्रोकोडायल माना जाता है। वो लॉन्ग गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के हिसाब से ये दुनिया का सबसे बड़ा लोगों द्वारा कैद किया गया क्रोकोडायल है, जो करीबन 20 फीट लंबा है और जिसका वजन 1.75 टन का है, जिसको नमकीन पानी में रहना पसंद है, जो कि आज के समय में फिलीपींस के बुनावन शहर में मौजूद है, जिसने अब तक 2 लोगों को जान से मार डाला। ये पानी में रहने वाले सी ओसेस को अपना पसंदीदा शिकार मानता है। उठा असल में उठा क्रोकोडायल को सियामीज मगरमच्छ और सी क्रोकोडायल की क्रॉस ब्रीड करके बनाया गया है, जो कि करीबन 17 फीट लंबा और 900 किलो वजनी होता है। 1964 में जन्मा ये क्रोकोडायल थाईलैंड के एक जू में मौजूद है, जिसका नाम इस जगह के मालिक के बेटे के नाम पर रखा गया। बताया जाता है कि इसके एक बाइट की ताकत करीबन 2 टन से भी ज्यादा होती है। केसीएस 19 फीट लंबा ये क्रोकोडायल ऑस्ट्रेलिया के फिनिश नदी में मौजूद है, जो कि इतना ज्यादा खतरनाक होने के बावजूद इसे जॉर्ज नाम के व्यक्ति ने 1987 में कैप्चर कर लिया, जिसे उसने काफी सालों तक अपने घर के बैकयार्ड में ही रखा। बताया जाता है कि ये केसीएस आज भी जिंदा है और इसकी उम्र 110 साल की हो चुकी है। कालिया दुनिया का सबसे बड़ा क्रोकोडायल, जो कि करीबन 22 फीट से भी ज्यादा लंबा होता है, 2 टन वजनी है मगरमच्छ, इंडिया के बिथार कनिका नेशनल पार्क में रहा करता था। एक्सपर्ट की माने तो 1926 में उन्होंने यहाँ पर 24 फीट लंबे क्रोकोडायल को यहाँ देखने का दावा किया, जिसका कंकाल आज भी इंडियन रॉयल फैमिली के पास मौजूद है। दोस्तों मुझे इस वीडियो को बनाने में काफी मेहनत लगी, पर आपको इसे लाइक करने में सिर्फ 1 सेकंड लगेगा, इसीलिए वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर ले। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। प्लीज सब्सक्राइब करना मत भूलना।